आज का कोड की जानब चलते हैं और पुश करते हैं एम के लिए // आई के लिए डॉट और एन के लिए /. ई के लिए डॉट और आर के लिए डॉट. आपने 1 मिलियन डेली साइफर कोड हासिल कर चुके हैं और इसके ज़रिए 1 मिलियन क्वीन आपने हासिल कर लिया है। मेरे चैनल को फॉलो करें, रोज़ाना की अपडेट मिलेंगी। थैंक यू।